बदलते मौसम के साथ खासकर सर्दियों में अक्सर लोगों की तबीयत जल्दी खराब हो जाती है। लोग जुकाम, खांसी, फ्लू और बुखार जैसी बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि सर्दियों के मौसम में शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो थोड़ी कमजोर हो जाती है, जिससे बीमारियां शरीर को जकड़ लेती हैं। खासकर इस मौसम के बदलाव में बच्चों और बुजुर्गों को बहुत ज़्यादा संभल कर रहना चाहिए। इन बीमारियों से बचने के लिए अदरक की चाय पीना, गर्म पानी की भाप लेना, गर्म दूध में एक चम्मच हल्दी मिलाकर उसका सेवन करने से भी शरीर को राहत मिलती है। ऐसे और भी कुछ घरेलू उपाय दिए गए हैं जो कि सर्दी जुकाम खांसी में बहुत मददगार हैं, और उनकी जानकारी जानने के लिए इस लिंक पर ज़रूर क्लिक करें और समझें सारी डिटेल।